पहले तो मुझे भी विश्वास नहीं हो रहा था, लेकिन ये लॉ सच में काम करता है और इन कुछ ही सेकंड्स में तुम्हें पता चल जाएगा कि जो काम तुम किसी से जबरदस्ती नहीं करवा सकते वो तुम्हें ये लॉ करवा देगा, क्योंकि ये है लॉ ऑफ डिफेंसिवनेस। मैक्सिमम लोग इस अपने ईगो के चक्कर में किसी भी काम को मना कर देते हैं करने के लिए। तुम्हें क्या करना है, तुम्हें बस उनके ईगो को ही तोड़ना है। अब ईगो को तोड़ने के लिए तुम्हें क्या करना है, तुम्हें अपने ईगो को थोड़ा सा साइड में रख करके उनसे शांति से बात करनी है। अब जहाँ वो रूल्स एक्सपेक्ट कर रहे थे, वहाँ तुम जब उनसे शांति से बात करोगे तो वो बड़े कहीं कंफ्यूज हो जाएंगे, और उसी में जब तुम थोड़ी सी काइंडनेस और स्माइल को ऐड कर दोगे तो वो भी अपने ईगो को भूल जाएंगे। और जब तुम दोनों में से किसी का भी ईगो बीच में नहीं आएगा तो तुम दोनों का रिलेशन स्ट्रांग हो जाएगा, और अब तुम उनसे हर वो काम करवा सकते हो जो तुम करवाना चाहते हो, वो मना नहीं करेंगे। ऐसे ही बहुत इंपॉर्टेंट लॉज के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लो।